तो हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, कमेंट करना और शेयर करना। साथ ही साथ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन जल्द से जल्द मिल सके। तो आज एक बहुत ही अच्छी खबर है यार। पता नहीं ये स्वामी मोबाइल कंपनी क्या करने वाली है। और ना तो एलईडी टीवी है, उसमें ही 48 MP का कैमरा दे डाला यार। और स्पीकर बहुत अच्छे, 120 वाट की स्पीकर। किसने दिए थे इसे यार? पता नहीं क्या होगा अब तो इस दुनिया में, क्या क्या देखने को मिलेगा। तो वीडियो अच्छा लगे ना तो लाइक कर देना।